अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम स्लीव स्टाइल बना रहे हैं उसके लिए हमने बुकरम को 0.4 इंच विड्थ में और इसकी काफ़ी ज़्यादा लेंथ में रख के इसको एक फैब्रिक पे चिपका लेना है और उसके बाद इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। ये देखिए, इसको ऐसे फोल्ड करते हुए लेके जाएंगे। ऐसे फोल्ड करते हुए इसको कंप्लीटली ले जाएंगे। ऐसे काफ़ी लंबी हम स्टिच लगा लेंगे और उसके बाद इसकी साइड पे दूसरी स्टिच लगा लेंगे। दोनों कॉर्नर की स्टिच लगा के ऐसे इसको लगाते जाएंगे। इसके बाद हमने 2 इंच पे इसको कट कर लेना है। ये देखिए, काफ़ी ज़्यादा हमने 2 इंच पे कट कर लेनी है। मैं इस पे बटन यूज़ करूँगी। अगर आपने इस पे बीड्स यूज़ करने हैं, मोती वगैरह, तो आप इसको 0.3 इंच पे इसकी विड्थ रखेंगे और इसकी जो लेंथ है वो 1.5 रखनी है आपने। क्योंकि मैं बटन यूज़ कर रही हूँ इसीलिए मैंने इसको 4 पॉइंट पे रखा है। अब इसको एक साथ जोड़ जोड़ के ऐसे बाजू की लेंथ पे लगाते जाएंगे। ये देखिए, इसको ऐसे ही लगाते जाएंगे। साथ जोड़ जोड़ के फुल लेंथ पे इसको ले जाएंगे। तो ऐसे फुल लगा के टोटली लेंथ पे हम लोग लगाएंगे इसको और इसको बिल्कुल साथ जोड़ जोड़ के रखना है और इसको बिल्कुल बराबर बराबर हमने रखना है। इसको लगाने के बाद दूसरा जो स्लीव है दूसरी साइड इसको ऊपर रख के नीचे की साइड में उसको रखेंगे और इस स्टिच के ऊपर रख के हम लोग स्टिच लगाएंगे। स्टिच लगाने के बाद ये ऐसे हो जाएगा। अब इसको हम प्रेस से एक साइड पे और दूसरा दूसरी साइड पे प्रेस करके बिठा लेंगे। ये देखिए, ये ऐसे हो गया। अब हमने एक पट्टी ली जिसकी चौड़ाई जिसकी लेंथ 10 इंच और इसकी जो विड्थ है वो 1 इंच है। अब इसको एक फैब्रिक पे चिपका लेंगे। इसको हमने कफ की शेप देनी है, इसीलिए हमने यहाँ पे बॉक्स प्लेट डाल लेनी है। ये इसकी जो लेंथ है पट्टी की, ये अपने हिसाब से आप रख सकते हैं और अगर आप ज़्यादा इसकी प्लेटें चाहते हैं तो इसको आपने ज़्यादा इसकी चौड़ाई रख देनी है बाजू की। इससे इसकी जो प्लेटें हैं ज़्यादा भी हो जाएंगी और इसकी जो ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इस पट्टी को बैक साइड पे रखेंगे हम और उस पर स्टिच लगा देंगे। ऐसे हमने इसको स्टिच लगाते हुए हमने इसको फाइनल कर लेना है। अब इस पे हमने